नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल ज्ञान सागर राजेश में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और दबा दीजिए बेल आइकन को, ताकि आपको नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बदलते मौसम के अनुसार सर्दी, खांसी और गले में खराश के परेशानियों के इलाज के बारे में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस सभी चीज़ों के निदान के बारे में, जो हम आपको लेके आए हैं बेनाडिल सिरप के बारे में। आज हम आपको बेनाडिल सिरप के सारी जानकारियों के बारे में बताने वाले हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, ये वीडियो वास्तव में आज खास होने वाला है। तो चलिए आज हम बात करते हैं बेनाडिल सिरप के बारे में। दोस्तों, बेनाडिल सिरप में डिफेनहाइड्रामाइन मिला हुआ है, अमोनियम क्लोराइड मिला हुआ है, सोडियम सिट्रेट मिला हुआ है और इसमें एथेनॉल भी पाया जाता है। दोस्तों, बात करते हैं डिफेनहाइड्रामाइन के जो किन किन चीज़ों में काम करता है। दोस्तों, ये एलर्जी, सफ़र में उल्टी आना, खांसी, नाक बहना, सर्दी, जुकाम और कफ, ये सभी चीज़ों में डिफेनहाइड्रामाइन यूज होता है, उसमें काम करता है। बात करते हैं अमोनियम क्लोराइड के बारे में। दोस्तों, ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम जैसे बीमारियों पर काम करता है। मेटाबॉलिक सिंड्रोम, इनके लक्षण भी सर्दी, खांसी, जुकाम में आते हैं, इसीलिए इसमें अमोनियम क्लोराइड भी मिलाया गया है। बात करते हैं सोडियम सिट्रेट। दोस्तों, सोडियम सिट्रेट वास्तव में इस बेनाडिल सिरप में एक महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट्स के रूप में काम करता है। ये आपके शरीर में जो म्यूकस बना होता है, म्यूकस को पतला करता है और ढीला बना देता है, जिससे खांसी के द्वारा बलगम को बाहर निकालने में आसानी होती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये इंग्रेडिएंट्स कितने मात्रा में पाए जाते हैं। डिफेनहाइड्रामाइन जो है 14.08 mg पाया जाता है। अमोनियम क्लोराइड है जो 138 mg पाया जाता है। सोडियम सिट्रेट है जो 57.03 mg पाया जाता है। और बात करें इथेनॉल के जो 95% होता है, तो उसका 0.2625 अर्थात 0.2625 ml पाया जाता है। दोस्तों, बात करते हैं बेनाडिल, जो मेरे पास ये है, ये बना है 6/2020 में और इसका MRP है 108 रुपया पर 150 ml का। दोस्तों, इसका एक्सपायरी 5/2022 तक है, अर्थात ये 24 महीने तक आपके घर में सुरक्षित रहता है सील लगे होने पर। यदि आप किसी भी बोतल या शीशी सिरप को आप खोल देते हैं तो आपको 1 महीने के अंदर यूज कर लेना है, नहीं तो आपका खराब हो जाता है। चलिए आगे हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में। 2 से 5 साल के बच्चे को 2.5 ml पिलाना है 3 बार। 6 से 12 वर्ष के आयु के बच्चे को 5 ml 3 बार पिलाना है और 12 वर्ष से ऊपर के लोगों को 10 ml 3 बार पीना है। यदि जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपके माध्यम से किसी औरों को भला हो सके। वीडियो के लास्ट में बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।